अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौसम की तफ़सीलात में दोस्तों को खुशामदीद। तो क्या हाल है? उम्मीद करते हैं सारे दोस्त खैर खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम अपने दोस्तों को बताएंगे आने वाले दिनों में मानसून बारिशों की वजह से कैसा रहेगा। खुसूसन पंजाब, KPK, सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून की कैसी बारिशें होंगी, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मौसम क्या सूरत रहेगी, और खुसूसन जो जुलाई की आखिरी 10 दिन है इनमें मानसून बारिशों की क्या सूरत रहेगी। तो दोस्तों, मौसम की तफ़सीलात से जुड़े रहने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। मेरे वेदर लवर, सबसे पहले बात करते हैं हम गुज़श्ता 24 घंटों में की। तो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मलाई पंजाब, वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें रिकॉर्ड हुई हैं। दोस्तों, इस दौरान अटक, जेलम, मंडी बावल, दीन और लाहौर में मूसलाधार